स्मिताभस्म में सद्यः महायज्ञ महाजलम। भगवान शिव महापुराण की कथा सर्वश्रेष्ठ मंगल कारिणी है। और सूत सूत महाभाग धन्य शिव शक्ति भी, ये हमेशा श्रवण करने की कहा महाराज। ठीक है, इन ब्राह्मणों को बुला करके और फिर वर्ण करें और वर्ण करने के बाद भगवान की कथा का हम श्रवण करें। ऐसे इस महाप्रसंगों को बताया। कहा महाराज सुनने का भी कोई फिर और क्या करना चाहिए, 5 ब्राह्मणों को बुलाए, उनका पूजन यजन करें और वक्ता के लिए भी बताया, श्रोता के लिए भी बताया। वक्ता कैसा हो, श्रोता कैसा हो, इसका भी विधान इसमें। कहा महाराज वक्ता क्षौरम ही संक्रारम, वक्ता नित्य सेवन करने वाला न हो और रोज नाखून इत्यादि को काटने वाला न हो सके तो एक बार क्षौर कर ले और बस हो गया। और कार्यम संक्षेप नित्य कर्म तथा, हमेशा भगवान यजन का पूजन करने वाला हो और यम का नियम का धर्म का पालन करने वाला वक्ता हो। कहा महाराज ठीक है, वक्ता के लिए श्रोता के लिए भी सुंदर नियम। कहा हाँ, श्रोता के लिए भी नियम बताया। कहा कि इसको क्या खाकर के सुनना चाहिए। कहा अगर हमारा शरीर स्वस्थ है, श्रेष्ठ है, तो यजमान के लिए, अभी वक्ता के लिए बताया, वक्ता को नित्य क्षौर कर्म नहीं करना चाहिए, नित्य नाखून नहीं काटना चाहिए और उसको लंपट बातों को भी नहीं बोलना चाहिए। हमेशा स्वाध्याय सत्कर्म और पूजन पाठ में लगे रहना चाहिए, ऐसा वक्ता। अब कहा महाराज ठीक है, फिर श्रोता के लिए कहा श्रोता भूमि शयन करे, अन्न का, जल का, फलहार का, दूध का, घी का, वायु का, जिसमें हमारा शरीर स्वस्थ रहे, ऐसे में हम शिव महापुराण सुनने का प्रयास। ऐसा कहीं इस शास्त्र में कहीं नहीं लिखा कि हम फलहार करके या जल पी करके, वायु पी करके, जिसमें हमारी शरीर स्वस्थ रहे, श्रेष्ठ रहे, तभी हम इस कथा का श्रेष्ठ पालन करें और श्रवण करें। ये नहीं कि हम भोजन करके या जल पी करके, हम भोजन करके संतुष्ट हैं, इस कथा को फलहार करके, अगर हम वायु पी करके, जल पी करके, दूध, जिसमें हम स्वस्थ रहें, इस प्रकार से पुंसाम शिव पुराणस्य श्रवणस्य वृता मुनि सर्वलोक हितार्थाय दया नित्य ममावद। इस प्रकार से शिव महापुराण की यह कहा महाराज ठीक है, ये सब बात हो गई। फिर और क्या, इन ब्राह्मणों को बुला करके शिव महापुराण, शिव पूजनम सम्यक पुस्तकस्य पुरे पूजा कार्यम सुविधानम भक्त हो तदनंतर। कहा महाराज जो 5 ब्राह्मण आएंगे वो क्या करेंगे। कहा कोई जप करेंगे, कोई पूजा कराएंगे, कोई पाठ करेंगे, और जब तक हम इन ब्राह्मणों का वर्ण नहीं करते तब तक चाहे तुम श्रीमद् भागवत महापुराण 500 रोज सुन लो और चाहे शिव महापुराण 500 रोज सुन लो, जब तक हम ब्राह्मणों का वर्ण नहीं करेंगे तब तक उसका फल तुम्हें 1 पैसे का सुई की नोक के बराबर भी मिलने वाला नहीं है। इसलिए वर्ण करना है, ये रोज का कार्य है, एक दिन का नहीं। कहा महाराज फिर और क्या करना चाहिए। ओम शुद्धेन स्तुत्वा कर्मण्य शांतयः। ब्राह्मण को, उन ब्राह्मणों से हमें नित्य होम का कार्य यानी हवन का कार्य जिसको कहते हैं, और बढ़िया पवित्रता के साथ हमें हर शिव पंचाक्षर मंत्र से हमें हवन करना चाहिए। कहा महाराज शिव पंचाक्षर मूल मंत्र से हवन हो और उन ब्राह्मणों के द्वारा पूजन और पाठ हवन का कार्य कराया जाए, तभी यह शिव महापुराण की। इसके बाद कहा महाराज इतने से काम नहीं चलने वाला है। शिव महापुराण श्रवण के साथ साथ ही एकमिष्टन्त विप्राणां भोजने मन्यमापसे।
अगर हो सके तो रोज हमें 11 ब्राह्मणों को बुला करके भोजन कराना चाहिए। और क्या करना चाहिए? यद्यतः देभ्यो दक्षिणां च व्रतं पूर्णं न सिद्ध्यति। उन ब्राह्मणों को, कितने ब्राह्मणों के? 11 ब्राह्मणों को बुलाओ, भोजन कराओ और कुछ दक्षिणा लो और इसके बाद उनको प्रणाम करो। और फिर मतलब ये, और उसमें भी इसमें बता रहे हैं कि ऐसे नहीं, ब्राह्मणों को बुला करके भोजन भी ऐसे मत कराओ। ब्राह्मणों को बुला करके भोजन में क्या, भोजन में भी नियम बताया। क्या कहा कि महाराज उन ब्राह्मणों को सुंदर सिंह विद्यते तस्य पुराणस्य सुमाक्षरम, उन ब्राह्मणों को बुला के सुमधुर यानी मधुर भोजन कराओ। मिष्ठान में खीर इत्यादि का भी भोजन उन ब्राह्मणों को कराना चाहिए। ये शास्त्र कह रहा है। कौन सा? शिव महापुराण का। ऐसे शिव महापुराण का। और फिर जो उस यज्ञ के आचार्य हो, जो उस यज्ञ के आचार्य हो, उन आचार्यों का भी पूजन आपको कैसे करना चाहिए? वस्त्राभूषणात् पूजयात प्रयत्नते। जो उस यज्ञ के आचार्य सुमधुर्यानः, जो आचार्य, उन आचार्यों को क्या? वस्त्राभूषणम, और गंध धूप, वस्त्र से, आभूषण से और धूप दीप गंध से उनका पूजन करें। और पूजन करने के बाद उन आचार्यों को हम कुछ अपने हाथ से भेंट करें। ऐसा जो हो कहा महाराज ठीक है, ऐसा भी कर दिया। और इतने से काम नहीं बताया, इतने में काम नहीं चलने वाला। और क्या? तेन दान प्रभावेन पुराणस्य शौनकस्य वः। कहा महाराज इतना से काम नहीं, दान करके ये सब देने के बाद उस आचार्य को, गुरु को, जो हमारे ब्राह्मण हो, जो आचार्य हो, उनको अन्नदान का भी इसमें कहा कि इसके बाद हमें अन्नदान भी करना चाहिए। फिर क्या महाराज? इन सब के बाद फिर क्या होने वाला है? फिर क्या कहा? इसके बाद एवं कृते विधाने च श्रीमद् पुराणकं संपूर्ण फल स्याद मुक्ति मुक्ति प्रदायकम। ऐसे अगर हम पुराण श्रवण करते हैं, ऐसे दान करते हैं, ऐसे नियम का पालन करते हैं, तो मुक्ति बार बार संपूर्ण फल स्याद, संपूर्ण फल की प्राप्ति और मुक्ति मुक्तिम प्रदायकम, वो मुक्ति बार बार गर्जना करती है कि आपके जीवन में मंगल ही मंगल, हमेशा कृपा ही कृपा भगवान शिव की बनी रहती है। इस प्रकार से हमेशा। और कहा महाराज ये शिव महापुराण सभी पुराणों का राजा है। कैसे? श्रीमद् पुराणम तु पुराण तिलक स्महावृति मचिस्वं प्रियं रोम्य भैरवान निवारणम। ये शिव महापुराण क्या है? पुराणों का तिलक है, सिरमौर मुकुट है। इस प्रकार से ये शिव महापुराण कोई ऐसे वैसी संहिता नहीं है। और इस शिव महापुराण को जो एक बार क्या करते? ते जन्म भाजम खलु जीवेक एवै सदा ध्याति विश्वनाथम वाणी गुणान से तुम कथा श्रवणेति। और जो इस महापुराण का, पुराण के तिलकों का सिरमौर मुकुट है, जो श्रवण करते हैं उनके जीवन में भगवान भोलेनाथ की अहरनिश कृपा ही कृपा बनी रहती है। इस प्रकार से पुराण के सुनने का विधान बताया, मार्ग बताया। हर पल तुम्हारी आती रहे भोले, आती रहे। हर पल तुम्हारी आती रहे भोले,
भगवान की जय। इस प्रकार से शिव महापुराण श्रवण प्रसंग को कि किस तरह से हमें ये महात्मा का ये कहाँ से लिया गया, पद्म पुराण से। जो बड़ा होता है वो अपनी बड़ाई नहीं करता, बड़ा बड़ाई ना करे और बड़े न बोले, बोल जो बड़े होते हैं। इस प्रकार से शिव महापुराण के इस सूक्ष्म महात्मा को बताया। कहा महाराज, सूत सूत महाप्राज्य धन्यस्तम सवे पुंगव श्रीवते कथास्माकं उज्जयेत सुभावहे। महाराज, ये शिव महापुराण के शिव भक्तों के जीवन में हमेशा कल्याणकारी यह कथा हर प्रकार के हमारे जीवन में मंगल कारिणी और कृपा प्रदान करने वाली होती है, जो हमारे जीवन में हमेशा मंगलकारी होती है। पुंसं शिव पुराणस्य श्रवणमाकृता मुने सर्वलोकहितार्थाय दयानियमं वद। इस शिव महापुराण की कथा एक व्यक्ति के लिए नहीं है कि एक व्यक्ति के लिए है। पुंसां शिव पुराणस्य श्रवणवृता मुने, सभी प्रकार के लोग भी, चाहे वो जिस प्रकार से शिव महापुराण की कथा व्यक्ति विशेष के लिए या किसी घर परिवार के लिए नहीं या किसी एक समाज के लिए नहीं, इसके लिए क्या बताया, सर्वलोक हितार्थाय दया नियमं वद। सर्वलोक हित कल्याणकारी ये शिव महापुराण कैसी है, सर्वलोक हित कल्याणकारी है। क्या ये शिव महापुराण की कथा, यानी इसमें किसी व्यक्ति विशेष की बात नहीं कहा या किसी जाति विशेष की बात नहीं किया या किसी घर परिवार के उसकी बात नहीं किया। यह शिव महापुराण की कथा आप हर परिस्थिति में कोई भी एन केन प्रकारेण एक बार अगर भोलेनाथ का स्मरण करके और कहा महाराज मन में जो कामना हो सभी प्रकार की कामना को भी यह हमारे जीवन में मंगल करते हैं। कहा महाराज वो कैसे, हमारे मन में जो कामना हो हम उस कामना को लेकर के बैठे और भगवान भोलेनाथ के चरणों में अपनी मन की बात को रखें और रख करके हम नित्य समय से इस कथा का श्रवण करें और जब इसका समापन हो हवन करें। ये नहीं रवि जी करा रहे हैं तो हमें उसका पुण्य नहीं मिलेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं, कोई भी कराए, पर हम उस कथा में एक नियम पूर्वक बैठे और नियम पूर्वक उसका श्रवण करें। हमको संपूर्ण फल उसी प्रकार से मिलेगा जैसे सबको जो मुख्य श्रोता बनता है, मुख्य यजमान बनता है, उसको भी उतना लाभ, और जो सामान्य सहज अपने घर में, हाँ नियम हमारा श्रेष्ठ हो। कहा महाराज नियम में अगर हम उस घर से मिलान नहीं करते तो हम भी भोजनम तो करे वन्ने कथासु श्रवण प्रदम। कहा महाराज अगर उस कथा को हमें अनुष्ठानिक रूप से श्रवण करना है, संपूर्ण लाभ प्राप्त करना है, तो हम सहज प्रकार से भोजन लें और सहज प्रकार से अपने जीवन को, यानी हम अनैतिक यानी जो हमारे गलत विचार होते हैं, हमारे जो मार्ग अलग होते हैं पतिव्रता का और श्रेष्ठता का, इन सभी कार्यों का हम
पालन करे उसका सर्वश्रेष्ठ फल प्राप्त होता है। पतिव्रता संतम निदाम बाजे कथा व्रत। और जिस घर में बालक परिवार यानी बच्चे नहीं है, अगर वो भी चाहे वो जिस परिवार से, वो इस भावना से कथा श्रवण करें तो ये कथा हमेशा क्या करती है, हमेशा उसको पुत्र रत्न की प्राप्ति कराती है, परिवार की वृद्धि कराती है। ये भागवत की, ये शिव महापुराण की ऐसी कथा पुराणार्थम प्रयच्छन्ति ये सूत्रम वसनम नव। और कहा महाराज ये 9 दिन की श्रीमद् भागवत सप्ताह 7 दिन की, और ये कथा पुराणार्थम प्रवेक्षन्ति ये सूत्रम वसनम नवम। 9 दिन की ये श्रीमद् शिव महापुराण की कथा बताई गई। इसे 9 दिन में कहा महाराज। और क्या इसमें श्रीमद् भागवत में 18,000 मंत्र हैं और इसमें कितना है 24,000 मंत्र है, इसलिए वो 18,000 मंत्र की है और ये 24,000 मंत्र की। इस तरह से इसके सुनने का, और जिस प्रकार से हमारे मन में जो भी कामना, अपनी अपनी कामनाओं को, कोई परिवार की शांति के लिए, कोई पति की श्रेष्ठता के लिए, कोई पुत्र की प्राप्ति के लिए, इस प्रकार से ये श्री मद शिव महापुराण की जो कथा है हमें सभी प्रकार से सब कुछ प्रदान करती है, ऐसा यह मार्ग बताया। तो बंधुओं, आज हम सब लोग यहीं तक रहेंगे। कल से हम लोग प्रथम स्कंद प्रथम अध्याय की तरफ प्रवेश करेंगे और 3 बजे से हम लोग उपस्थित होंगे। जो समय हम सबको मिला है उस समय से लोग उपस्थित हों और सायंकाल ठाकुर जी की जैसी कृपा, तो ये हमारे जीवन के उसमें जो शिव महापुराण कथा सुनने का सहयोग बना है रवि गुप्ता के द्वारा, ये इस नगरी में दूसरी बार आने का सहयोग आते तो हम हमेशा रहते ही है, पर ये सहयोग ठाकुर जी की कृपा का देखिए। अभी बताया आपसे कि 22 तारीख तक प्रयागराज में मेडिकल चौराहे के बगल में हमने कथा पंखुरी गार्डन में श्रवण कराया। वहाँ प्रयागराज के बहुत बड़े मशहूर उद्योगपति हैं, महारानी जायका के नाम से बहुत फेमस है, और इसके पूर्व में उत्तर प्रदेश सरकार की कथा गाया, जिसमें उसने चाहे वह राज्य मंत्री हो और चाहे जैसा भी ठाकुर जी की कृपा से ये सब बातें ठीक है जैसा भी, पर अभी यहाँ हम शिव पुराण श्रवण करने का, सुनाने का, गाने का सहयोग बना है। और फिर ये 5 तक ही हमारे जीवन में ऐसी प्राप्ति होगी। 5 के बाद 6 को हम भी नहीं मिलेंगे, आप भी नहीं मिलोगे। तो 5 तारीख तक हम लोग एकदम नियम और समय से उपस्थित हों और इसका भरपूर लाभ लें। महाराज जी की अध्यक्षता में, महाराज जी की बड़ी कृपा, और ये कथा आप ठीक है आप लोगों की उसमें हमें बहुत ज़्यादा श्रोताओं की, क्योंकि हम 5,000, 4,000, 8,000 श्रोताओं को खूब सुना चुके हैं, ना हमें ज़्यादा भीड़ की जरूरत रहती है, ना हमें ज़्यादा उसके। महाराज जी बैठे हैं तो बस हमें इतनी ही बड़ी कि हमारे उसमें महाराज जी की कृपा है और इनके सानिध्यता में बैठ करके हमें कथा गाने का सहयोग मिला है, तो ये हमारे लिए सर्वश्रेष्ठता की बात है। बाकी तो कथाएं हम लोग खूब बताए थे, कभी एक भी कोई ऐसा सप्ताह नहीं है। विविध मध्य प्रदेश में है ना, और 6 तारीख से हम लोग कहाँ रहेंगे, यूपी में कौशाम्बी रहेंगे 6 तारीख से, और 14 तारीख तक, 15 को प्रयागराज पहुँचेंगे, 16 को फिर छत्तीसगढ़ चले जाएंगे, तो 16 से 27 तक वहाँ रहेंगे।
1 तारीख को हम लोग जम्मू चले जाएंगे। तो ये ठाकुर जी अलग अलग प्रांतों में, ये नहीं कि हम लोकल में, यहाँ तो आप प्रयागराज से शुरू करोगे, हर 5-10 किलोमीटर में हमने कथा गाया है। और आप इधर छत्तीसगढ़ के आगे तक चले जाओ, जहाँ तक जाना है, दक्षिण भारत से लेकर के JNK से लेकर बिहार तक सब ठाकुर जी की कृपा है। तो कल से समय से उपस्थित होंगे और जो ठाकुर जी ने दिया है हम प्रयास करेंगे। और सुनिए, हम कोई चुटकुल्ला में भी नहीं जाएंगे, कोई कहानी में, जो शिव महापुराण के श्लोक है उसी श्लोकों पर प्रयास करेंगे बोलने का। हमारे लिए भी श्रेष्ठता का विषय रहता है, हमें सहयोग मिला है ये बोलने का। नहीं, बाकी तो चुटकुल्लों में टाइम बहुत जल्दी पास हो जाते हैं और खूब है, लेकिन नहीं, हम प्रयास करेंगे इस श्लोक पे ही हम कथा करें और करते भी हैं, यही नहीं सभी जगह। तो चलिए 2 बार ठाकुर जी के नामों का स्मरण करते हैं। और हमारे सुरेश भैया जी बहुत अच्छे, जो बाबा महाकाल की ही नगरी से हैं और बहुत ही अच्छा हम लोगों का सहयोग मिलता रहता है, ठाकुर जी की कृपा है। चलिए वो हम स्मरण करें और फिर आरती की तरफ चलें। जय श्री कृष्ण, जय श्री करेगा महाकाल के आगे, वो काल क्या करेगा महाकाल के आगे। कर लूंगा दोनों बात में उस काल के आगे, कर लूंगा दोनों बात में उस काल के आगे। वो काल क्या करेगा महाकाल के आगे, वो काल क्या करेगा महाकाल के आगे।
गण मनाया झुकता नहीं शिवभान किसी हाल के आगे झुकता नहीं शिवभान किसी बाल के आगे वो काल क्या करेगा महाकाल के आगे वो काल क्या करेगा महाकाल के आगे कर लूंगा दोनों बात में उस काल के आगे कर लूंगा दोनों बात में उस काल के आगे वो काल क्या करेगा महाकाल के आगे वो काल क्या करेगा महाकाल के आगे वो काल क्या करेगा महाकाल के आगे भोले नाथ के आगे महाकाल के आगे भोले नाथ के आगे महाकाल के आगे महाकाल के आगे महाकाल के बोले विश्वनाथ भगवान की जय। इस प्रकार से कल हम सब लोग पुनः अपने समय से उपस्थित हों और चलिए सब लोग खड़े होकर के बाबा की आरती भोलेनाथ की आरती करते हैं या मुख्य यजमान आरती के लिए ठाकुर जी की तरफ उपस्थित हो वहाँ के कार्य से निवृत्त होकर शीघ्रता के साथ पंडित जी वहाँ की आरती पहले फास्ट कराया गई है।